तो हेलो गाइज, फिर से एक न्यू व्लॉग में स्वागत है। और गाइज अभी मॉर्निंग के करीबन 8 बज रहे और अभी हम खाना वाना खा के अभी मैं काम पर जा रहा हूँ गाइज, जो कि गाइज पत्थर बिठाने। तो व्लॉग में अंत तक बने रहे। और गाइज ऐसा ही कि नहीं कि ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है गाइज ऐसे व्लॉग में कई बना चुका हूँ, पर उसमें व्यू नहीं होते, वायरल हुआ ही नहीं, 5-10 व्यू आते हैं गाइज। एक इतने व्यू में गाइज क्या होगा गाइज। और गाइज मैं अब इस वक्त गुजरात में हूँ, मैं झाबुआ ज़िले का रहने वाला एक आदिवासी हूँ गाइज। तो गाइज कोई सपोर्ट ही नहीं कर रहा गाइज, तो अब क्या करूँ मैं, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। तो बताता हूँ मैं आगे। वो ब्लॉक की गाड़ी आके खड़ी है उधर, देख सकते हो। तो वीडियो में अंत तक बने रहे गाइज। ब्लॉक कैसे बिठाते वो मैं सब आपको इन तक बताता हूँ। देख सकते वो गाड़ी आके खड़ी है, पत्थर भर के आए। तो गाइज अभी दोपहर के 1 बज चुके हैं और देख सकते हो आज हमने उतना बिठा है, देख सकते हो। और गाइज अभी हम खाना खाने के लिए जा रहे हैं गाइज, क्योंकि 1 बज चुका है। और देख सकते हो गाइज कैसा दिख रहा है, बहुत अच्छा दिख रहा है। और गाइज ये पूरी तरह से नेचर पार्क बन रहा है गाइज, बहुत अच्छा है। इसका लोकेशन है सूरत में, पूना पाटिया के पास में है ये नेचर पार्क बन रहा है, मगोब खाड़ी। तो आप इधर गुजरात के हो तो इधर घूमने आ सकते हो, सूरत वाले। तो देख सकते हो बहुत अच्छा बन रहा है गाइस। इतना बिठाया आज, इतना बिठाया, उधर थोड़ा बिठाना बाकी था, वो बिठा के फिर इधर आए थे बिठाने के लिए। तो इतना बिठाया, कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। और गाइस मैं डेली व्लॉग डालता। अभी दोपहर के 2 बज चुके हैं और अभी हम खाना खा के वापस काम पर जा रहे हैं। और गाइज अभी मैं ब्लॉग बिठाने नहीं जा रहा हूँ, अभी मैं जा रहा हूँ ब्लॉग की कटिंग करने गाइज, जो कि मैं आपको बताता हूँ गाइज। जो कि जो हमने ब्लॉग बिठाया उसकी कटिंग करना है, वो गज्जे पे वो जो डिज़ाइन में बिठा है उसकी कटिंग करने वाला हूँ। तो आप व्लॉग में अंत तक बने रहे। और देख सकते हो इधर मैंने की है, मैं आपको बताता हूँ, बहुत अच्छा बिठाया है, अच्छा दिख रहा है। वो नेचर पार्क में अच्छा कुछ बिठा, ये देख सकते हो वो कैसे डिज़ाइन में बिठा है, कुछ अलग ही है। 3 गजब्बा है, 3 गोल चक्रे। तो इन दोनों की तो हो चुकी है, ये और उसकी हो चुकी है। अभी मैं इसकी कर रहा हूँ गाइज। तो वो मशीन पड़ी थी, 12 बजे मैं करके रख कर चला गया था, इतनी हुई और इतनी बाकी है। तो दोस्तों वीडियो में बने रहे और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सपोर्ट करें, थैंक। तो हेलो गाइज, तो गाइज अभी शाम के करीबन 7-7:30 बज गई और आज अब लेट छुट्टी हुई गाइज अभी हम काम करके अभी जा रहे हैं मार्केट। तो गाइज प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और देख सकते हो अभी हम मार्केट जा रहे हैं, अभी काम से छुट्टी है तो अभी मार्केट जा रहा है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।